સુરત ઇસ્કોન સંસ્થા દ્વારા સુરતમાં સત્યાવીસ જૂન બે હજાર ના રોજ આયોજિત શ્રી જગન્નાથ શ્રી બલદેવજી અને શ્રી સુભદ્રા માતાની રથયાત્રા ખૂબ જ ઉત્સાહપૂર્ણ અને આધ્યાત્મિક હશે સુરત રેલવે વિશેષન तीर्थયાત્રા प्रारंभ કરવામાં આવશે તો ટેક્સટાઇલ માર્કેટ ઉધના દરવાજા મજૂરાગેડ સરદાર પુલ અડાજણ રોડ થઈ જહાંગીરપુરા ઇસ્કોન મંદિરે પૂર્ણ થતી આ યાત્રામાં દેશ વિદેશના ભક્તો સંસદ સભ્ય કલેક્ટર પોલીસ કમિશનર મેયર અને અન્ય મહાનુભાવો શ્રદ્ધાપૂર્વક જોડાશે બેન્ડ પાર્ટી સ્વામી પ્રભુપાદની બગી કીર્તન ધૂન વગેરે થશે બુંદી હલવાનો પ્રસાદ વિતરણ કરવામાં આવશે તો મંદિરમાં પ્રસાદ ભોજનની પણ વ્યવસ્થા રથયાત્રાને વધુ ભવ્ય બનાવશે. શાસ્ત્રો અનુસાર આ દિવસે ભગવાનના દર્શન અને રથના દોડાને ખેંચવાથી પાપોનો નાશ થાય છે અને ભગવાનની કૃપા પ્રાપ્ત થાય છે. બધા ભક્તોને આ પવિત્ર ઉત્સવમાં જોડાવા, રથ ખેંચવા, દર્શન કરવા અને પ્રસાદ ગ્રહણ કરવા હાર્દિક આમંત્રણ છે. હરી કૃષ્ણ रात्रि दस वगे इस्कोन मंदिर रथयात्रा प्रवेश कर सी तो भाविक भक्तों ने भगवान जगन्नाथ दर्शन माटे सूरत ना वस्ता लोगों वधु ने वधु रथयात्रा में जोड़ाए तेवी लोगों ने अपील करवा मावी हदी ध्यान में रखते हुए सूरत पुलिस आयुक्त से क्या कुछ आपकी बैठक हुई है क्या कुछ समीक्षा हुई है और इस पूरे मामले को लेकर कितनी तैयारियां देखिए दोपहर को करीब साढ़े बारह बजे गैलत साहब आए थे और एडिशनल कमिश्नर आए थे डीसीपी आए थे और चार पांच पीआई साहब आए थे तो हमको सब बिठा के हमने से बात किया कि पूरा जो प्रोटेक्शन है और जो भी प्रोटोकॉल है वो सारे सब पुलिस कमिश्नर हमको प्रोवाइड करेंगे कोई भी प्रकार तकलीफ आने नहीं देंगे ये हम सब को प्रवचन या हमको सब बोल के गए हैं कमिश्नर साहब आप आराम से एकदम बढ़िया से तैयारी कीजिए हम लोग सब प्रोटेक्शन करेंगे और सबसे ऊपर जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा है वो सब हमको रक्षा करेंगे पब्लिक के लिए क्या कुछ अपील पब्लिक को सबको हम लोग हाथ जोड़ के निवेदन करते हैं देखिए जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा आते हैं आप लोगों को दर्शन देने के लिए भगवान का ये महाभाव स्वरूप है भगवान स्वयं कृष्ण महाभाव स्वरूप में जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा के रूप में आए हैं और भक्तों को दर्शन देने के लिए निकलते हैं साल में एक बार तो सूरतवासियों को हाथ जोड़ के निवेदन करते हैं आप लोग शुक्रवार 23 जून शाम को तीन बजे से रात को दस बजे सत्ताईस सत्ताईस सॉरी सत्ताईस जून शुक्रवार शाम को तीन बजे से रात को दस बजे के अंदर कहीं भी होंगे आप लोग जरूर जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा को दर्शन करने के लिए पहुंचे क्योंकि भगवान जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा आते हैं आपको दर्शन देने के लिए और भगवान स्वयं आपको दर्शन करके भी प्रसन्न होते हैं तो इसलिए भगवान का आंख जहाँ जहाँ जाएगा वहाँ सारा से पवित्र हो जाएगा जो भगवान का दर्शन करेगा जो भगवान को प्रणाम करेगा जो भगवान का प्रसाद लेगा उनका पुनर्जन्म नहीं होगा वो भगवान के धाम में जाएगा और विशेषता आप देखें रथ का पूरा व्यवस्था हो चुकी है सारे व्यवस्था हो चुकी है बस आप लोगों को आना है दर्शन करना है प्रसाद लेना है और और एक निवेदन है जो लोग आ रहे हैं वो अपना जो जैसे पिक पॉकेट वाले बहुत होते हैं तो आप लोगों को निवेदन करते हैं पुलिस वाले भी कहा कि हम लोग सब वाइट ड्रेस में रहेंगे वो सब प्रोटेक्ट करेंगे फिर भी आपका मोबाइल पर्स ये सारे सब जो चीज़ है वो आपको देखना है इसलिए सूरतवासियों का निवेदन है जब आ रहे हैं दर्शन के लिए तो अपना जो सामान है उसका देखभाल आप